नमस्कार तुम्ही पाहतात अल्फास्टाईम मी श्वेता बिरड चौदा फेब्रुवारी दोन हजार एकोणीस जम्मू श्रीनगर राष्ट्रीय महामार्गावर भारतीय सुरक्षा कर्मचाऱ्यांना घेऊन जाणाऱ्या वाहनांच्या ताफ्यावर जम्मू काश्मीर राज्यातील पुलवामा जिल्ह्यातील लेथापोरा गावात एका वाहनातून आलेल्या आत्मघाती हल्लेखोराने हल्ला या हल्ल्यातील केंद्रीय राखीव पोलीस दलाचे चाळीस जवान तसेच गुन्हेगार आदिल अहमद दार जो पुलवामा जिल्ह्यातील स्थानिक कश्मीरी तरुण होता तोही मरण पावला तो दिवस आजही काळा दिवस मानला जातो पण सर्वात महत्वाचा प्रश्न असा निर्माण होतो की इतक्या मोठ्या प्रमाणात आरडीएक्स आले कुठून आपल्या देशातील गुप्तचर करत होती इतक्या मोठ्या प्रमाणात जवानांना हवाई मार्गाने न घेऊन जाता बाय रोड का आणि कोणी घेऊन जाण्याचे आदेश दिले हे प्रश्न आता विचारण्याचे कारण म्हणजे पुन्हा तीच परिस्थिती देशासमोर आली आहे व पुन्हा नाहक निर्दोषी बळी गेले आहेत काश्मीरच्या पहलगामा येथील दहशतवादी कारवाईत कार निर्दोष नागरिकांचा बळी गेलाय भारतीय मीडिया इतक्या खालच्या करायला गेली आहे की त्यांनी या दुर्दैवी घटनेची राजकारण करत दोन समाजात तेढ निर्माण करण्याचा कट रचलाय अशा फालतू व पालतू रिपब्लिक टीव्हीवर इतर गोदी मीडिया विरोधात लोकांचा राग स्पष्ट दिसत आहे का सीम में बिल्कुल, बिल्कुल। के के खतल है इंसानियत उन्होंने से क्या, क्या किया हम बोल रहे थे मतलब अमन अमन से रहना चाहिए ये वहाँ से उनको इशारा कर रहा है कैमरा बंद कीजिए उन्होंने वहाँ पे लाइव कट किया और जैसे हमने बात खत्म की वो बोल रहा है चलो फिर से कीजिए ये सरासर सरासर है मैं सौ किलोमीटर कट इधर जज करने के लिए भी से एक्सपेक्टेशन है वो एक बड़ी चैनल है हम इनको तो अप्रिसिएशन दे रहे थे यहाँ से यू आर द ओनली मीडियम जिसके थ्रू तो हम पूरे इंडिया को बोल सकते हैं कि ये इज नॉट बिटवीन यू नो ये हम दहशतवादी हमला हा अनेक प्रश्न उपस्थित करतो सर्वात मोठा प्रश्न म्हणजे भारताच्या गुप्तचर संघटनेला या हल्ल्याची भनक का लागली नाही दुसरा प्रश्न म्हणजे ज्या ठिकाणी पेक्षा जास्त टुरिस्ट होते तिथे सुरक्षा रक्षक कसे काय नव्हते इतक्या मोठ्या प्रमाणात गोळीबार करून दहशतवादी गायब कुठे व कसे झाले खरंच या दहशतवादी हल्ला होता का निवडणुकाजवळ आल्यामुळे किंवा नागरिकांच्या लक्ष मूळ मुद्द्यावरून दूर करण्यासाठी रचण्यात आलेले कोणते कारस्थान आहे याचे उत्तर ये था वीडियो होता है। शंका ते था मैं अशोक कुमार भारतीय सेना में एक सीनियर अधिकारी हूँ आज मैं ऐसे मुद्दे में विचार रख रहा हूँ जो मेरे विवेक पे भारी पड़ता है पहलगाम हमला जो जनता को दिखाया गया वो पूरा सच नहीं है हमले के समय खुफिया जानकारी की विफलता और तत्काल मीडिया की कहानी ये सभी गंभीर सवाल खड़े करती है अपनी सेवा के वर्षो में मैंने कई ऑपरेशन देखे हैं लेकिन ये अलग परिस्थिति थी ये सारे साइन ये सभी एक झूठे फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की संभावना की ओर इशारा करते हैं एक ऐसा हमला जो बाहर से तो आतंकवाद दिखे लेकिन वास्तव में अंदरूनी राजनीतिक उद्देश्यों को पूरा करते हैं सबसे ज्यादा दर्दनाक बात यह थी कि हमारे सैनिक हमारे सिपाही जमीन पर पड़े थे और कई घंटों तक कोई नहीं उठा उनको उठाने आया ना कोई मेडिकल सहायता आई ना कोई कमांड ऑफिसर आया ऐसा लग रहा था ये सब कुछ पहले से ही निर्धारित हो एक सैनिक के रूप में मेरा कर्तव्य सिर्फ सीमाओं की रक्षा करना नहीं बल्कि सच्चाई की भी रक्षा करना है धोखे के सामने चुप रहना देशभक्ति नहीं सच बाढ़ आना ही चाहिए चाहे वो कितना भी इनकनवीनिय भारतीय सिनेमा ऐसी अनेक अशा गोष्टी समाजा प्रयत्न फिल्म इंडस्ट्री बड़े वे जम्मू कश्मीर दगदगत्या प्रश्न बाबत ही असाच एक वीडियो आम्ही तुम्हाला दाखवत आहोत सर एक बात पूछो पूछो सर इतने पढ़े लिखे समझदार लोग हैं चारों तरफ फिर ये हमेशा के लिए कश्मीर का प्रॉब्लम सॉल्व क्यों नहीं कर लेते जब किसी प्रॉब्लम से बहुतों को फायदा हो रहा हो तो उसे सॉल्व नहीं करते उसे बरकरार रखते हैं कश्मीर एक जगह का नाम नहीं है जय कश्मीर एक पूरी की पूरी इंडस्ट्री है बहुत सारी दुकानें चल रही हैं यहाँ पे अभी नवनवीन घड़ा जा वीडियो लाइक करा सब्सक्राइब करा धन्यवाद